इस अज़ीम मनसूबे का संग बुनियाद रखा हैदराबाद मोटरवे का संगद रख रहे मोहम्मद शहबाज शरीफ नकाबी की तीन सौ छह किलोमीटर के तवील ये इशारा है मोटरवे एम टेक्स जिसके संग बुनियाद रखने की तक वकील आजाद अल्लाह करीम ये मनसूबा जिसका अख्तर वजी अजम पाकिस्तान ने किया है

इस मनसूबे के खास खास जो है इसमें क्या अहमियत यहां मिले ये जानते हैं चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जबानी और अभी मैं मुख्तर आपको बीच दूंगा हैदराबाद सखर मोटरवे के ऊपर जो कि इसकी जो बीच पे आपको पता चलेगा कि इसकी अहमियत कितनी ज्यादा थी और कितनी गेज काम इसका इंतजार कर रहे थे जी अगर आप देखें हमारे जो मोटरवे का सिलसिला है ये इधर थाकोट से शुरू होता है और एक जगह पे पिशावर से और सारा रास्ता अब मुकम्मल है सिवाय इस एक टुकड़े के जो कि तकरीबन 306 किलोमीटर का टुकड़ा है इसके ऊपर मुख्तलिफ्वार में कोशिशें हुई 2014 से लेके अभी तक लेकिन किसी वजह से यह प्रोजेक्ट ऑफ ना कर सका अभी मैं वजीर अजम साहब का बहुत मशहूर हूँ चीफ मिनिस्टर साहब का वफाकी वज्रा का जिनके साथ वजीर मौसलात का जिनकी काविशों से और इनकी मदद से हम इस प्रोजेक्ट को लॉन्च फाइनली कर रहे हैं इसमें अगर आप देखें तो तकरीबन सात जिले आएंगे जिसमें हैदराबाद जामशोर मटियारी बेनजीराबाद नशहरो फरोज खैरपुर और सखर और अगर आप इधर देखेंगे तो ये कोई पंद्रह इंटरचेंजेस हैं जिससे इन इलाकों को कनेक्ट किया जाएगा इस प्रोजेक्ट की लेंथ जैसे आपको पहले भी बताया तकरीबन 306 किलोमीटर है ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत हो रहा है एग्जीक्यूट इसकी कॉस्ट तकरीबन तीन सौ सात बिलियन रुपए है जिसमें मैं आपको बताता जाऊं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सिर्फ नौ चारिया पांच अरब रुपए ही देगी और वो भी जो तीन साल कंस्ट्रक्शन पीरियड ढाई साल होगा उसमें इक्वल इंस्टॉलमेंट्स पे माइलस्टोन्स स्टोन अचीव के अगेंस्ट डिसबर्स होगा स्वाम तो इनशाला जैसे वजी विजियर, साहब ने कहा भी इसको पूरी तरह प्रोटेक्ट करके इंशाल्लाह चलेंगे इसके लिए स्पेशली एक टीएमयू बन रहा है जो हर माइल स्टोन अचीव को रिव्यू करेगा और उसके बेसिस के ऊपर इसकी पेमेंट या रिलीज होंगी इसमें जो कंसेशनर है उनका नाम टेक्नो इंजीनियरिंग सर्विसेस है और सीएमसी एक इटली की कंपनी है जो इसमें टेक्निकल अपना एक्सपर्टीज शामिल करेगी इसके कंस्ट्रक्शन पीरियड तकरीबन ढाई साल है और उनका कंसेशन पीरियड जो होगा वो तकरीबन 25 साल होगा जिसमें ये इसको मेंटेन भी करेंगे और इसमें से रेवेन्यूज कमाएंगे इसमें मैं जरूर कहना चाहूँगा और शुक्रिया अदा करना चाहूंगा गवर्नमेंट ऑफ सिंध का जिन्होंने हमारी बहुत मदद की और हमें हर किसान की यकीन दिलाई उन्होंने यकीन दिहाई की है कि इन जो आ, जमीन की फरहमी है उसमें बिल्कुल प्रोएक्टिवली वो सब आ, काम कर रहे हैं और इन शादा जमीन को फराहम करने में हमारी पूरी मदद आगे दी करेंगे ये छह लेन मोटरवे होगी जी इसमें जैसे मैंने बताया पंद्रह इंटरचेंजेस हैं सर्विस रोड कोई इकसठ किलोमीटर की है इसमें कोई दस सर्विस एरियाज हैं वेस्ट एरियाज तकरीबन बारह हैं तो बीस ब्रिजेस हैं छ फ्लाईओवर हैं और ये तकरीबन एक सौ बीस किलोमीटर पर घंटा की तो रफ्तार से लोग इसमें सफर कर सके। नेक्स्ट इसमें जी मैं कुछ इसके फायदे फायदे तो बहुत ज्यादा है इसको आप गिनना शुरू करें तो खत्म ही नहीं होंगे बट कुछ से मैं जरूर बताऊंगा इस मोटरवे की कंस्ट्रक्शन से कोई पच्चीस हजार नौकरियां लोगों को मिलेंगी और जैसे आपको पहले बताया गया नॉर्थ साउथ कॉरिडोर हमारा इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा ट्रैफिक सेफ्टी हमें बताया भी जाता है बार बार हम पढ़ते भी हैं इधर सेफ्टी के इश्यूज हैं ट्रैफिक के जिस मोटिवे के बनने से इंशाल्लाह वो ट्रैफिक सेफ्टी इश्यूज भी एड्रेस हो जाएंगे ट्रैफिक डिवाइड भी हो जाएगी हमारी एन पाइंग इधर है पहले से बट उसकी ट्रैफिक इधर भी आ जाएगी तो ट्रैफिक डिवाइड कंजेशन भी कम हो जाएगी और इंशाल्लाह इसको हम महफूज बनाएंगे जहाद से ज़्यादा फिर इसमें जो ट्रेवल टाइम है सखर से हैदराबाद वो इंशाल्लाह इस मोटरवे के बनने से तकरीबन हमें उम्मीदें आधा हो जाएगा लोग तो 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 तेज से सफर कर सकेंगे इसके अलावा जिस जिस जिले से गुजरेगी एनवामेंटल चेंजेस और, चेंजे और मुख्तलि लिंक्स प्रोवाइड करेंगे उधर मुआशी खुशहाली आएगी इकोनॉमिक ग्रोथ आएगी इन शाह और वो इस वोटरवे से सब जो जिले हैं उनके लोग इससे मुस्तिल हो सकेंगे जैसे पहले भी कि ट्रैफिक वॉल्यूम जी डी रोड जो एन फाइवर्स डिवाइड हो जाएगी शेयर हो जाएगी और इसमें यह भी मैं बताता चाहूँ जो कंसेशन एयर है वो अगले पच्चीस साल में एनएचए या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को तकरीबन 407 अरब रुपया देंगे एज देयर रेवोल्यूशन थैंक यू हम 306 किलोमीटर पर इसका रकबा उम्मीद है जिस पर जो तकरीबन लागत आएगी वो आएगी 307 अरब रुपए जी बिल्कुल जैसे कि तकरीबन एक जो है किलोमीटर पर लागत एक अरब रुपए से ज्यादा आ रही है इस हवाले से इस मंसूबे को पब्लिक पार्टनरशिप प्राइवेट के तहत बनाया जा रहा है मुहैया करेंगे का क्या के है? जानते हैं अचानक पहुंच जाता हूँ पूरी इनकी मदद करें लेकिन क्वालिटी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा मैं खुद मैं जो मेरी आदत है उसको अच्छी आदत समझ लें बुरी आदत समझ लें या मैं अपनी आदत से मजबूर हूं कि मैं अचानक पहुंच जाता हूं और क्वालिटी देखता हूं वो होगा शाह साहब को दूंगा साथ और जाके ये क्वालिटी चेक करेंगे ताकि उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए अगर क्वालिटी अच्छी होगी क्वालिटी अच्छी होगी तो शाबाश देंगे क्वालिटी अगर खराब हुई तो वही पर वहीं पर थानेदार को बुलाकर वहीं बुढ़ा देंगे उनको

कि आया ये मोटरवे क्या हाईवे को अपग्रेड करेंगे या मेहरान हाईवे को अपग्रेड करेंगे ऐसी बात बिल्कुल नहीं है ये नेशनल हाईवे जो मेन हाईवे है वो और मेहरान हाईवे जो कुम्भ और अंदर के रास्तों से जो है नवाबशाह को जाके मिलता है उस दोनों के दरमियान एक नया रास्ता बनेगा ये कोई किसी भी शाह को अपग्रेड नहीं करेंगे जैसे इन्होंने बताया कसून के पहला इंटरचेंज बबरलो पर बनेगा बबरलो इंटरचेंज जो होगा वो सखर के शहरीों के लिए बहुत सूदमंद साबित होगा अब सखर के शहरी मोटर पर एक्सेस के लिए रोडी टूल प्लाजा इस्तेमाल करते थे हम अब वो फोरी तौर पर बबरलो बाईपास से मोटरवे तक एक्सेस हासिल कर सकेंगे और इसके अलावा शिकारपुर और दूसरे दिग्गर इलाकों से जाने वाले लोग भी इसी इंटरचेंज को इस्तेमाल करते हुए मोटरवे पर एक्सेस हासिल करेंगे ये मोटर ये जो सखर इंटरचेंज होगा ये मरकजी कह सकेंगे हमें कि मरकजी इंटरचेंज होगा सखर के लिए यहां मैं एक और बात बताता था को कि ये जो बबरलो इंटरचेंज होगा यहाँ पर एक आलमी मैार का एक रेस्टोरेंट भी बनाया जाएगा जी बिल्कुल इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरचेंज होगा वो होगा फिर जो वो। इसके बाद जो इंटरचेंज आएगा वो आएगा लड़का ना

जो है इंटरचेंज हुए हैदराबाद हैदराबाद यानी ये कराची से आने वाली इस लिंक के साथ आके शामिल हो जाएगी ये इंटरचेंज यहाँ हमें मिलेगा हैदराबाद में तो ये हमारा पूरा पाकिस्तान का पेशावर से लेकर कराची तक एक पूरा एक कॉरिडोर जो है वो बन जाएगा फास्ट ट्रैक के लिए इस हाईवे को जो है एक किलोमीटर की रफ्तार से जो है नॉर्मली इस्तेमाल किया जा सकता है यानी अगर हम बात की जाए सफर कम होने की तो अब सखर से हैदराबाद जो सात से आठ घंटे भी लग जाते हैं वो इस जो है इस मुद्दत जो तकमील इसकी है कितनी है इसकी ढाई साल, साल यानी ढाई साल के बाद जो है अलहमद पाकिस्तान के अवाम जो है बड़ी बासानी तरीके से हैदराबाद की पल्ला मछी जाके जो है ना तीन घंटों में खाकर वापस आ सका करेंगे तो ये एक बहुत अच्छा जो है रोड नेटवर्क बन जाएगा कौमी जो है नेशनल कॉरिडोर से जो है मुनसलिक हो जाएगा उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो में जो है तमाम बातें समझ आ चुकी होंगी मजद अगर आप किसी तरह की क्वारीज चाहते हैं तो आप कमेंट्स कर सकते हैं उसमें हम आपकी वजात कर देंगे इसके अलावा मजीद अगर आप कुछ वीडियोज़ देखना चाहते हैं जो भी हैं तो उसमें भी हमें ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा ताकि हम उस वाले से भी आपको वीडियोज उससे आप हाथ शेयर कर सकें इमरान मलिक को